भाई आपकी वीडियो बोरिंग लगती है तो साउंड इफेक्ट की वीडियो आपकी बोरिंग लगती है। जैसे कि ये देखिए, मज़ा आया नहीं ना? आप देखिए, मज़ा आया ना? अब ये देखिए, मज़ा आया नहीं आया ना? आप देखिए, मज़ा आया। तो ऐसे ही साउंड इफेक्ट लगाने कहाँ से ले कैसे लगाएं, तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वरना मेरा उस टाइम बढ़वाई। और भाई सब 1000 सब्सक्राइब करवा दीजिए जल्दी से। वीडियो के एंड में आपके लिए एक सरप्राइज भी रहेगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। पहले आपने कैपकट को कर ओपन कर लेना। ओपन होते ही न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना। ये तो बेसिक सी बात है। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद अपनी कोई एक वीडियो ले लेना। अपनी कोई एक वीडियो ले लेना। जैसे कि मैं एक वीडियो लेके दिखाता हूँ, देखो। अपनी कोई एक वीडियो ले लेना। जैसे मैंने एक वीडियो ले लिया है, देखो मैंने एक अपनी वीडियो ले लिया है। अब आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये ऐसा अच्छा लग रहा है, नहीं लग रहा ना? तो अभी मैं आपको साउंड इफेक्ट लगा के दिखाता हूँ। तो हमें साउंड इफेक्ट लगाना कहाँ से है? तो भाई पहले अपने ऑडियो पे क्लिक करना। ऑडियो पे क्लिक करने के बाद साउंड पे क्लिक करना। देखो यहाँ कितना सारा साउंड इफेक्ट है, देख लो। अगर आपको कोई इसमें से अगर आपको नहीं भी मिल रहा है तो आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। कट साउंड इफेक्ट। देखो मैं अब प्ले करके इसको दिखाता हूँ। देखो देखो देख लो भाई, देख लो। अब मैं इसको लगा के आपको दिखाता हूँ। ये मैंने किया ऐड, हमें लगाना है। अब इसको यहाँ पर लाके ऐड कर दिया। अब देखो प्ले करता हूँ। AI से लोगो बनाना, AI से लोगो बनाना सिखाऊंगा। हो गया। देखो एक तरीके दिखाता हूँ। AI से मैं आपको AI से लोगो बनाना सिखाऊंगा, जो बहुत आसान है। और अब देखना यहाँ पे, देखो मैंने ये लोगो बना। देखो अभी ये फिर आया। अब यहाँ पे मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कौन साउंड इफेक्ट लगाऊं। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, ChatGPT को करना है ओपन। ChatGPT ओपन करने के बाद इसको कमांड देना है। अब मैं इसको देखो, अब पेस्ट कर दिया, अभी बताएगा आपको। देखो बता दिया इसने, हो देखो कितना सा बता दिया है, क्लिप कट। तो मैं ये लगा के देखता हूँ। तो यहाँ से आपको ये कर लेना है कॉपी। और फिर चले जाना है अपने कैपकट में। अब फिर साउंड इफेक्ट, फिर कैपकट को करना है ओपन। ओपन करने के बाद इसे यहाँ जाना है अपने ऑल ओवर के पास। फिर अपने को वही साउंड इफेक्ट में जाना है, साउंड में जाना है। और फिर जो आपने वहाँ से कॉपी किया था यहाँ पे पेस्ट कर देना। मैं करके दिखाता हूँ। मैंने देखिए जो वहाँ पे कॉपी किया था मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ।
अब प्ले करके दिखाता हूँ। अब मैं वहाँ ले जाकर आपको दिखाता हूँ। आप देखिए, तो मैंने ये लोगो बनाया है, कितना अच्छा है भाई, कितना मस्त बना के दिया है लोगो। और इसमें आपको सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। अगर आपको सर्च भी नहीं करने आ रहा तो देखिए मेरे को यहीं पे सारे मिल रहे हैं नीचे। देखिए सारे साउंड इफेक्ट इधर ही है, मैंने आपको एडिट करके तो देखा भाई, मैंने आपको साउंड इफेक्ट लगाना सिखा दिया। तो ऐसे वीडियो के लिए भाई साहब, तो ठीक है भाई, इतना ही आज के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वही अपना पुराना लाइक सब्सक्राइब कर देना, कमेंट कर देना। अगर आपको कोई और प्रॉब्लम है तो आप कमेंट में बोल सकते हैं, मैं आपको उस पर वीडियो बना के दे दूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।